मीठा बहुत खाना चाहिए। मीठा खाने से स्किन क्वालिटी मजबूत होती है। मीठा खाने से हमारी ताकत आती है और मेटाबॉलिज्म जो होता है ना वो कमाल का रहता है। अब ढेर सारे प्रवचन देंगे भाई, कई एक्टर बोलेंगे मैंने मीठा नहीं खाया, 25 साल से मैंने गेहूँ नहीं खाया, और बेवकूफ़ बनाते रहते हैं भैया। अब खुद बताओ कि जो भारत है ना, भारत एक आम इंसान का देश है। मीठा खाओ, जैगरी खाओ, मिश्री खाओ, खांड खाओ, देसी खांड, अच्छा वो गुड़ से बनी शक्कर खाओ, तो वो खाने से आप कंप्लीट हो करते हो। मैं कोई भी ऐसा दिन नहीं रहता जहाँ पे मैं मीठा नहीं खाता। मैं कभी हलवा खाता हूँ, कभी चूरमा खाता हूँ, देसी घी से बना हुआ, देसी घी का हलवा, आटे वाला, आटे वाला, सूजी वाला, मैदे वो मतलब उस वाला, बेसन वाला, तो ये सब खाता हूँ। भारतीय आहार है ना, उसमें बहुत ताकत है।